लुमिनस इको वैट प्लस 650 इन्वर्टर, इस पे बैटरी चार्जिंग लगाने पे ह्यूमिंग साउंड क्यों आता है। वैसे तो 650 के बारे में पहले हम जान लेंगे। स्क्वायर वेव का इन्वर्टर है, इस पे आप 504 वैटेज अपने घर का लोड दे सकते हैं। प्राइसिंग भी जान लेंगे, खरीदी प्राइसिंग आप लेते हैं तो 3500 से 4000 के बीच में आपको ये आने वाला है। 2 साल की ऑनसेट वारंटी है। तो ह्यूमिंग प्रॉब्लम क्यों होता है, वैसे तो स्क्वायर वेव का है। स्क्वायर वेव में जितने भी इन्वर्टर होते हैं उसमें आपको थोड़े नॉइजी देखने को मिलेंगे, उसमें साउंड तो आता ही है। पर यहाँ पे जनरली आप बैटरी चार्जिंग पे लगी है तो साउंड क्यों कर रहा है उसके बारे में जानेंगे। तो आपने आपके घर का मैक्सिमम लोड दे दिया होगा, जैसे 504 उसका वैटेज है, तो अभी 650 कैपेसिटी का इन्वर्टर मतलब VA रेटिंग का, इस पे आप वैटेज दे सकते हैं, तो ये आप 504 वैट दे सकते हैं। अब वैटेज कैलकुलेशन मैंने आपको बताया होगा, अगर आपको नहीं पता तो आप पुरानी वीडियो देख लीजिए। मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि आपका घर का एक जो फैन है वो 100 वैटेज का होता है। एक बल्ब होगा, पहले बल्ब आ रहे 40 वैट के होते थे, अभी CFL बल्ब आ रहे वो 9 वैट के, 12 वैट के, कोई 14 वैट के, कोई 18 वैट के ऐसे होते हैं। PC 200 वैट का होता है, टीवी 100 वैट की होती है। ऐसे कैलकुलेशन कर लीजिए। और आपका अगर 500 से ऊपर में अगर वैटेज हो गया है, या 600-700 वैटेज आपका हो गया, आपने ज्यादा वैटेज दे दिया गलती से, या फिर कोई बोर्ड होगा वहां पे, वो बोर्ड में आपकी कोई मशीन वगैरह लगी होंगी, उसके साथ में कोई वाईफाई कनेक्शन वगैरह होगा, तो वाईफाई का कनेक्शन आपने दे दिया, हो सकता है कि लाइट जाने के बाद में मशीन भी शुरू होगी, मतलब ज्यादा लोड आने की वजह से। यहाँ पे बात आप ध्यान से सुनिए, अगर ज्यादा लोड आपका हो गया है, 504 वैटेज, 550, 600, 700 वैटेज अगर हो गया, कैपेसिटी उसकी 504 वैटेज की है, मतलब 650 VA का है, उस पे 504 वैटेज आप अपने घर का लोड दे सकते हैं। अगर ज्यादा कैपेसिटी होगी, ज्यादा वैटेज हो गया तो आपका इन्वर्टर साउंड करेगा। तो जनरली यही इशू होता है, अगर आपका कैपेसिटी के हिसाब से मैक्सिमम लोड अगर आप अपने घर का देते हैं, या फिर मैक्सिमम ओवरलोड हो जाता है आपका इन्वर्टर, तो ये साउंड करेगा ही करेगा। तो आप प्रॉपरली देख लीजिए कि आपके घर का ज्यादा लोड ना होना चाहिए। अगर ज्यादा लोड हो गया तो साउंड करेगा, अदरवाइज आपके इन्वर्टर में कुछ इशू नहीं आएगा, अदरवाइज इशू आ सकते हैं। तो ज्यादा लोड ना दीजिए, उससे बचिए। लुमिनस के इन्वर्टर काफी बेहतरीन होते हैं, उसके लिए अगर आप बैटरी का चेंज करते हैं तो ये एक वेल इन्वर्टर के साथ में वेल बैटरी मैक्सिमम प्रॉपरली चलने वाली है। तो कैपेसिटी का ध्यान रखिए, मैक्सिमम लोड ना दीजिए, और फिर आप देखेंगे कि बैटरी और इन्वर्टर प्रॉपरली वर्क कर रही है। सो इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर लीजिए, चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाली इस तरह की वीडियो आपको हमेशा हमारे चैनल पे मिलते रहेंगे। कोई भी क्वेश्चन आपका होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कीजिए। आज के लिए इतना ही, हंसते रहिए, कुछ नहीं, मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।